लड़का जब लड़की को देखकर मुझे थोड़ा चिप्स दो कहता है, तभी लड़की डब्बा से एक चीज निकाल के प्लेट में दे देती है और फिर लड़का चिप्स को खा लेता है। लेकिन एक चिप्स से कुछ भी ना होने से लड़का और थोड़ा दो कहता है, लेकिन लड़की लड़के को एक थप्पड़ मार के दोनों चीज डब्बा को टेबल में रख कर चली जाती है सीधे अपने बिस्तर में और कंबल को थोड़ा ओढ़ के सो जाती है। तभी लड़का यह दोनों डब्बा को देखकर उठा लेता है और ढक्कन को खोलकर कुछ देर में दोनों डब्बा से चिप्स को थोड़ा थोड़ा खाकर खत्म कर देता है। और ठीक उसी समय लड़का बाहर आकर मिट्टी से आलू को निकालता है और डब्बे में भर के सीधे घर को आकर प्लेट में रख देता है। फिर लड़का आलू को चिप्स में बदलने के लिए कुछ इस तरह से जुगाड़ करके कुछ देर में ही सही से आलू को चिप्स में बना के तैयार कर देता है और आलू चिप्स को डब्बे में भर के लड़का टेबल पर रख देता है। तभी लड़की चिप्स डब्बा को देख के हैरान हो जाती है और डब्बा के पास आकर एक चिप्स निकाल के खुशी से खा लेती है और लड़की लड़के को देख के कहती है, चिप्स अच्छा है।